कितनी बड़ी बात है ना, हर नेकी के बदले सवाब मिलता है, लेकिन सब्र से तो अल्लाह मिलता है ना। तो बस अल्लाह साथ है तो फिर सब काम अच्छे ही अच्छे होंगे। सो अस्सलाम वालेकुम गाइज़, वेलकम बैक टू आवर चैनल देवरानी जेठानी की कहानी। तो गाइज़ हम वीडियोस तो देख लेते हैं, लेकिन ना लाइक करते हैं ना सब्सक्राइब करते हैं। गाइज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियोज़ को आगे तक पहुँचाइए। तो सुबह सारी सफाई से फ्री होने के बाद आज हमने लंच में बनाई थी भिंडियाँ। लंच में यहाँ भिंडी बहुत ही हमारी टेस्टी बनी थी। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए ना हमारी तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो आज लंच करके फ्री होके आज हम लोग गए मार्केट से लेने थे बच्चों के कपड़े। आज बहुत सारे काम थे हमें मार्केट में, तो हमने यहाँ बच्चों के कपड़े लिए, कुछ मेकअप के प्रोडक्ट्स लिए, हमने कर्टन्स वगैरह ली थी घर के लिए। तो गाइस आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं, लाइक कमेंट शेयर। अल्लाह हाफिज़।